कफ प्रधान हूँ, कफ ज़्यादा है मेरे शरीर में, तो क्या करें कि गला ठीक रहे? और लौंग और छोटी इलायची दोनों को भून लो तवे पे। हाँ। और उसका पाउडर बना लो और उसको चाट लो सुबह शाम, बस 2 ऐसी टाइम। शहद लगा के ऐसी चाट लो, नहीं तो अगर नहीं तो शहद के साथ चाट लो। ये लता मंगेशकर करती थी, आशा भोसले करती थी, सब बड़े बड़े गायक करते हैं। क्या? इस जन्म में कभी आपका गला खराब नहीं होगा। क्या क्या?